अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। तो हाजिर हैं आज एक नई बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो के साथ। बेसिकली हम आए थे शिकार पर। ये हमारा चेक करें सेटिंग, सारी रात को उधर हमने स्टे की है, कैंपिंग की है, ये राड वगैरह लगे हुए हैं। मेन जो मकसद है आज की वीडियो बनाने का वो भी आपको दिखाता हूँ। तो इस एरिया में बहुत ज़्यादा जो काली मुर्गाबी होती है या कौन कहते हैं इसको, बहुत ही ज़्यादा हज़ारों की तादाद में आए हुए हैं और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं पानी में। आपको ये चेक करवाता हूँ, ये चेक करें, आपको शायद नज़र आ रहे होंगे। तो काले जो है ना कमों की तरह होते हैं, लेकिन बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो छोटी सी ये वीडियो होगी, इंशाल्लाह उम्मीद है कि सब दोस्तों को पसंद आएगी। तो इस जो है वीडियो पानी में खुद तो आगे नहीं जा सकता, इंशाल्लाह ड्रोन उड़ाता हूँ और आपको प्यारी सी वीडियो बनाता हूँ। अभी जो जिस मकाम पर हम खड़े हैं ये पोठा शेर के मकाम है। डिडयाल से तकरीबन 10 किलोमीटर आगे है पोठा शेर। तो बहुत ही इंशाल्लाह मज़ा आएगा आपको देखते हुए भी, और क्योंकि ये परिंदे बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, समझ लें कि हज़ारों की तादाद में। तो रेडी करते हैं अपना ड्रोन और इंशाल्लाह आप इंजॉय करेंगे।